हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे और लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे और साथ में स्टडी भी, है ना? तो अच्छा, मुझे ये बताइए, आप अपने आसपास क्या क्या देख रहे हैं? उन चीज़ों का नाम बताइए ना। आप जिस कमरे में बैठे हैं उस कमरे में क्या क्या दिख रहा है आपको? हाँ, टीवी दिख रहा है, पंखा दिख रहा है और आपके हाथ में पेंसिल भी है ना, और मेरे हाथ में पेन है। और अच्छा, कॉपी भी पड़ी है आपके साथ में, नोटबुक भी है। अच्छा अच्छा, और क्या है? अच्छा, आपकी बॉल भी वहीं पर है, आपका बैग है, बॉटल है, अच्छा लंच बॉक्स भी है। तो ये सब क्या है? नाम, करेक्ट, नाम। तो नाम को क्या कहते हैं? संज्ञा, नाउन, करेक्ट। नाम यानी कि संज्ञा, किसी भी चीज का नाम संज्ञा कहलाता है। जितने भी तरह के नाम हैं वे सभी संज्ञा शब्द हैं। ठीक है, चलो चित्र के माध्यम से जाने। सामने चित्र है। इस चित्र में ग्रामीण बाजार का एक दृश्य दिखाया गया है। ग्रामीण यानी कि एक गांव के बाजार का दृश्य है ये। बाजार में कुछ लोग सामान बेच रहे हैं तो कुछ सामान खरीद रहे हैं। बाजार में सब्जियां, मुर्गियां, अंडे आदि हैं। दो व्यक्ति जो हैं वो प्रसन्नता से बातें भी कर रहे हैं। अब इस चित्र में आए नाम किसी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के बारे में जानकारी दे रहे हैं। अब प्राणी या व्यक्ति के नाम क्या हैं? मुर्गा, आदमी, स्त्री। वस्तु कौन कौन सी हैं यहाँ पर? अंडा और सब्जी आदि। स्थान क्या है? बाजार, बाजार का दृश्य है। भाव क्या है? प्रसन्नता, क्योंकि सब यहाँ प्रसन्न नजर आ रहे हैं, तो वो क्या है? भाव। भाव क्या होता है? जिसे हम टच नहीं कर सकते, केवल फील करते हैं, वो भाव होता है। तो प्रसन्नता को तो केवल फील किया जा सकता है ना, टच नहीं किया जा सकता, तो ये भाव है। अर्थात किसी व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। क्या? किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। अब बढ़ते हैं संज्ञा के भेद की ओर। संज्ञा के 3 भेद होते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा यानी कि प्रॉपर नाउन, जातिवाचक संज्ञा कॉमन नाउन, भाववाचक संज्ञा यानी कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन। क्या है ये? संज्ञा के 3 भेद। अब एक एक करके इन भेदों को समझते हैं। सबसे पहले जानेंगे व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या है, प्रॉपर नाउन। तो किसी विशेष व्यक्ति, स्थान अथवा वस्तु के नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे महात्मा गांधी, गंगा, कमल, मंदिर, लता मंगेशकर, चेतक जो एक घोड़ा है, दिल्ली, रामायण आदि, ये सब क्या है? नाम है। तो व्यक्ति या किसी वस्तु या किसी जगह का नाम है, तो ये क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो यहाँ देखिए, महात्मा गांधी एक नाम है, गंगा नाम है, कमल, मंदिर एक नाम है, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में आ गए। दूसरा है जातिवाचक संज्ञा यानी कि कॉमन नाउन। कॉमन, सबके लिए, बहुत लोगों के लिए बराबर। जिन संज्ञा शब्दों से संपूर्ण जाति, वर्ग या समुदाय का बोध होता है उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सेब, वृक्ष, कोयल, बगीचा, तोता, मोर, शिक्षक आदि। सेब देखो, सेब तो बहुत सारे होते हैं, वृक्ष अनेकों वृक्ष होते हैं, लेकिन वृक्ष बोला तो जातिवाचक। अगर वृक्ष का नाम लोगे, जैसे पीपल बोला, तो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। ठीक है। कोयल, ठीक है, ये क्या है? जातिवाचक संज्ञा। तीसरा है भाववाचक संज्ञा, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। जिस संज्ञा शब्द से किसी गुण, दोष, अवस्था, दशा, भाव आदि का पता चले उन शब्दों को भाववाचक संज्ञा कहते हैं। हम इन्हें देख नहीं सकते किंतु महसूस अवश्य कर सकते हैं। जैसे भलाई, आज़ादी, बचपन, बुढ़ापा, सुंदरता, आज्ञा, ठंडक, ईमानदारी, खुशी, गुस्सा आदि। देखो, ये बच्चा गुस्सा कर रहा है तो ये भाववाचक संज्ञा है। इसको ठंड लग रही है, ठंडक, तो भाववाचक। बचपन की अवस्थाएं सारी जो है वो भाववाचक संज्ञा में आती, चाहे बचपन हो, बुढ़ापा हो, यौनावस्था हो, ये सब भाववाचक संज्ञा का हिस्सा है। चलिए अब इस अध्याय को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं कि गुस्सा, ठंडक और बचपन शब्द क्रमशः भाव, गुणों और अवस्था की जानकारी दे रहे हैं, तो ये किसी वस्तु का बोध नहीं कराते, अतः यह भाववाचक संज्ञा है। अब जानेंगे भाववाचक संज्ञा शब्द कैसे बनाए जाते हैं। तो आइए देखें कुछ भाववाचक संज्ञा शब्द कैसे बनाए जाते हैं। जैसे मीठा शब्द है, भाववाचक संज्ञा बना मिठास।
ठंडा से ठंडक बना भाववाचक, नौकर से नौकरी, पड़ोसी से पड़ोस बना भाववाचक, लिखना से लिखावट, दोस्त से दोस्ती भाववाचक, पढ़ना से पढ़ाई, ऊंचा से ऊंचाई, थकना से थकावट बना भाववाचक संज्ञा, बुरा से बुराई बना, लड़ना से लड़ाई बना भाववाचक संज्ञा, खट्टा से खटास भाववाचक संज्ञा बन गया। इस तरह आप और भी शब्द बटोरिए और भाववाचक संज्ञा बनाइए। बड़ा मज़ेदार काम है ये, है ना? आया ना समझ में संज्ञा किसे कहते हैं? चलिए एक बार आपके अभ्यास के लिए इसे दोहरा लेते हैं। तो दोहराते हैं इसे कि किसी प्राणी, वस्तु, जगह या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। क्या? किसी प्राणी, वस्तु, जगह या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के 3 भेद हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। तो ये तो पढ़ ली हमने संज्ञा। अब हो जाए टेस्ट, देखते हैं आप कितने प्रश्नों का उत्तर देते हैं। तो बढ़ते हैं अभ्यास प्रश्नों की ओर। आओ अभ्यास करें। तो बच्चों, जितने भी अभ्यास प्रश्न आपके सामने आ रहे हैं सब एनईपी के अनुसार है। हमारी न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो कहती है पढ़ाई को बोझ नहीं समझना, एंजॉय एंजॉय और इंजॉय करना है। तो बस वैसे ही प्रश्न आपके सामने हैं। इंजॉय करते करते इन्हें हल कर डालिए और बहुत सारा ज्ञान बटोर लीजिए। तो पहला प्रश्न है मौखिक प्रश्न। जरा बताइए, इसमें उत्तर मौखिक में देने हैं आपने। संज्ञा कितने प्रकार की है? 3 प्रकार की, है ना? व्यक्तिवाचक, भाववाचक और जातिवाचक। दूसरा है भावात्मक संज्ञा, उदाहरण सहित बताइए। भावात्मक संज्ञा किसे कहते हैं? भावात्मक संज्ञा हाथों से छुई नहीं जा सकती, जिसमें भाव उत्पन्न होते हैं, वो भावात्मक संज्ञा होती है। भावात्मक संज्ञा का उदाहरण है प्रसन्नता, बुढ़ापा, दयालु, और भी उदाहरण दे सकते हैं आप इसमें, जिन्हें आप छू नहीं सकते, केवल फील करते हैं। अगला प्रश्न ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन है। क्वेश्चन है 3 ऑप्शंस है, राइट ऑप्शन पे टिक करोगे। प्रश्न पहला, सभी तरह के नाम को क्या कहते हैं? वचन, वाक्य, संज्ञा। संज्ञा कहते हैं, राइट ऑप्शन। थर्ड इज। दूसरा, संज्ञा के कितने भेद होते हैं? 1, 2, 3। थर्ड 3 होते हैं जी। गौ, जो शब्द पूरी जाति, वर्ग या समुदाय का बोध कराते हैं उन्हें क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। वेरी गुड, सेकंड ऑप्शन इज राइट। जातिवाचक संज्ञा कहते हैं जो पूरे ग्रुप का बारे में बताते हैं। अगला, जिस शब्द से किसी भाव का बोध हो उसे कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक। भाव आ गया तो भाववाचक संज्ञा हो गया। बिल्कुल सही पहचाना आपने। तो अगला प्रश्न, रजनी कौन सी संज्ञा है? व्यक्तिवाचक, भाववाचक, जातिवाचक? हाँ, रजनी तो किसी व्यक्ति का नाम है, तो क्या हुआ? व्यक्तिवाचक संज्ञा। किसी व्यक्ति का नाम आ जाए तो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। चलिए मजेदार प्रश्नों की ओर आगे बढ़ें। अब बताना है 3 जातिवाचक संज्ञा शब्द। कोई भी 3 जातिवाचक संज्ञा शब्द लिख दीजिए। ठीक है, मैं तो लिख रही हूँ वृक्ष, ठीक है, पूरी जाति का पता लग रहा है, पशु, और यहाँ लिख देती हूँ पक्षी। ठीक है, हो गए। अब 3 व्यक्तिवाचक संज्ञा, यानी कि 3 व्यक्तियों के नाम लिख दो भाई। अभी तो एक आया था रजनी, है ना? आप अपने मित्रों का नाम भी लिख सकते हैं, मम्मी पापा का नाम लिख सकते हैं, अपना नाम लिख सकते हैं, वो भी व्यक्तिवाचक ही संज्ञा है भाई। ठीक है, मैं तो अपने मित्रों का नाम लिख रही हूँ। ठीक है, रजनी, रेखा और किरण। ठीक है, तो ये 3 नाम लिख दिए मैंने। जरूरी नहीं है आप व्यक्तियों के नाम लिखे, पर्वतों के नाम लिख सकते हैं, नदियों के नाम लिख सकते हैं, नाम होने चाहिए बस। ओके, तो बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। 3 भाववाचक संज्ञा शब्द लिखिए। तो चलिए, जगह कहाँ है? हम यहाँ पर 3 भाववाचक संज्ञा शब्द लिख देते हैं। पहले मैंने लिखा बुढ़ापा, दूसरा लिख दिया प्रसन्नता, तीसरा गरीबी लिख देती हूँ, गरीबी। तो ये हो गए हमारे 3 भाववाचक संज्ञा शब्द। चौथे प्रश्न पर, निम्नलिखित वाक्यों में संज्ञा शब्दों को रेखांकित करो। यानी कि यहाँ पर अंडरलाइन करना है आपने जो संज्ञा शब्द है। पहला वाक्य, उसे हर काम में सफलता मिल रही है। उसे हर काम में सफलता मिल रही है। इसमें क्या है? संज्ञा सफलता, फील करना, भाववाचक संज्ञा। आगे, हम लोग पृथ्वी पर रहते हैं, पृथ्वी, व्यक्तिवाचक संज्ञा, प्लैनेट का नाम।
हमेशा दूसरों की भलाई करो, भलाई भाववाचक संज्ञा। एकता में बल होता है, एकता, और बल यानी ताकत, ये भी भाव है। हो गया। अगला प्रश्न, संज्ञा किसे कहते हैं? संज्ञा के भेद लिखो। तो यहाँ संज्ञा की परिभाषा, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के भेद लिखिए। संज्ञा के 3 भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। अगला प्रश्न छठा, कोष्टक में दिए गए शब्दों को भाववाचक संज्ञा में बदलकर वाक्य पूरे करो। पहला है, लता डैश में सबसे आगे है, इसमें लिखा है पढ़ना, तो आप इसको बदलेंगे। तो लता पढ़ाई में सबसे आगे है, पढ़ना को पढ़ाई लिख दिया। आगे है डैश, रोग नहीं, एक अवस्था है, बूढ़ा, तो बुढ़ापा, तो बुढ़ापा लिख देंगे हम यहाँ पर। अगला है, उनकी डैश आज भी बरकरार है, इसमें लिखा है सुंदर, तो क्या आएगा? उनकी सुंदरता आज भी बरकरार है, सुंदरता आज भी बरकरार है। अगला है, लगातार काम करने से डैश हो जाती है, थकना लिखा है, तो लगातार काम करने से थकावट हो जाती है, ये लो लिख दिया थकावट। और इस तरह हमारे ब्लैंक्स भी कंप्लीट हो गए। अब आते हैं हम रचनात्मक कार्य की ओर, यानी कि हमारी क्रिएटिविटी, क्रिएटिव स्किल हमारे अंदर डेवलप होनी चाहिए। इस तरह के प्रश्नों से होती है। तो प्रश्न है, नीचे दिए गए अनुच्छेद में से सभी व्यक्तिवाचक, जातिवाचक तथा भाववाचक संज्ञा शब्दों के नाम अपनी अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखो। अर्ध अवकाश के समय, अर्ध अवकाश क्या होता है? लंच ब्रेक जो होता है आपका। अर्ध अवकाश के समय बच्चे भोजन का आनंद ले रहे हैं, कुछ मेज पर बैठे खा रहे हैं, कुछ पंक्ति में खड़े समोसे खरीद रहे हैं। तो करिए अंडरलाइन, कौन कौन से हैं? बच्चे, आनंद, मेज, समोसे, मैंने तो अंडरलाइन कर दिए कुछ। अब आप बाकी के ढूंढिए, अगर आपको और मिल रहे हैं तो औरों को अंडरलाइन कीजिए। अब ये काम आपका है। हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। जीवन मूल्य प्रश्न। जीवन मूल्य प्रश्न आपको सामाजिक जीवन में तालमेल करना सिखाते हैं। ये प्रश्न बहुत अहम है आपके जीवन के लिए। प्रश्न है, आपका नाम सुंदर है, क्या हम इसे अपने व्यवहार और अच्छे कार्यों से और सुंदर बना सकते हैं? अर्थात बच्चों, क्या जो हमारा नाम है हम उसके अनुरूप जीवन जीते हैं? अपने नाम को हम यथार्थ जीवन में लाते हैं? जैसे उन्होंने बोला आपका नाम सुंदर है, तो क्या आपका व्यवहार अच्छा है, सुंदर है, आप सुंदर कार्य करते हैं? अगर है तभी आप अपने नाम को जी पाए हैं, वरना आपका नाम आपके लिए व्यर्थ हो गया। ठीक है, तो इस तरह के जीवन मूल्य प्रश्न आप खोजिए अपने अंदर। तो कैसा लगा अध्याय आपको? आया ना समझ में? और अभ्यास प्रश्न तो बड़े ही मनोरंजक थे, फटाफट कर दिया आपने तो, क्योंकि है ही इतने मज़ेदार। हमारी एनईपी यही तो समझाती है, मज़े करो और पढ़ाई करो। तो बस आज से ही अभ्यास शुरू करना है, रुकना नहीं है, अभ्यास तो करना ही करना है भाई, ताकि आपका बेस मजबूत हो। लॉन्ग टाइम तक, यानी कि जीवन पर्यंत तक आप हिंदी भाषा में अपनी पकड़ को मजबूती के साथ जकड़े रखें। तो चलिए शुरू हो जाइए और इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।